अभी इन पैसेंजर को पहले मैं छोड़ दूँ, मिलते हैं ड्रॉप लोकेशन पे। तो अमेजिंग व्यू है और टूवर्ड पांडू, इस तरफ बारिश है और इस तरफ सूरज है। वाह क्या व्यू है। वाह क्या वेदर है। रिक्शा वाले ने बाइक वाले को गिरा दिया। भाई ये रोड है, ये चांद है चांद।